ऐसे कर रहा है ना, ये दुखी हो गया जैसे। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल एएस बाइक। और आज हमारे पास है स्प्लेंडर प्लस 2016 मॉडल है, ठीक है। तो इसमें प्रॉब्लम है। इससे पहले प्रॉब्लम देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चैनल पर नए हो तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और ये बताना कि जानकारी आप लोगों को कैसी लगी, ठीक है। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और उसको सॉर्ट आउट कैसे करते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्विच लगा लिया इसका और अभी इसको स्टार्ट करता हूँ मैं। सेल्फ जैसे ही सेल्फ लगाता हूँ तो इसकी आवाज़ सुनना सेल्फ की, करे ना। स्टार्ट तो हो रही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो साउंड आ रही है ना वो सुनो आप आराम से। ऐसे कर रहा है ना, ये दुखी हो गया जैसे। अभी स्टार्ट हो गया। स्टार्ट के अंदर सेल्फ वाला बटन दबाता हूँ तब देखना ये कैसे करता। ऐसे करेगा। ये देखो, ये देखो। कभी कभी ऐसे चांस हो रहा है कि नहीं कर रहा है, लेकिन 90 टाइम कर रहा है, 10 टाइम नहीं कर रहा है। ये देखो कैसे कर रहा है, क्यों। ये देखो, इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। तो प्रॉब्लम ये है कि इसके लिए हमें इसका सेल्फ बाहर निकालना पड़ेगा। सेल्फ को बाहर निकालता हूँ मैं, फिर दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ये और कैसे सॉर्ट आउट होगी ये। दोस्तों मैंने सेल्फ को बाहर निकाल लिया है और अभी इसको खोलता हूँ मैं। खोलने के बाद में इसमें क्या प्रॉब्लम है वो दिखाता हूँ आप लोगों को। वीडियो को एंड तक देखना, आप जुड़े रहना मेरे साथ, तभी आपको पता चल पाएगा कि इसमें ये आवाज़ जो आ रही थी वो किस वजह से आ रही थी और क्यों आ रही थी और मैंने इसमें क्या किया है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो पाई है। अगर आपने बीच में वीडियो छोड़ दिया तो फिर मेरे को जिम्मेदार मत बोलना कि हमारे वाले की आवाज़ बंद नहीं। दोस्तों अगर आप देखोगे तो समझ पाओगे अच्छे से, बाकी आपकी मर्ज़ी है। इसको खोलता हूँ मैं, इस वाले पोर्शन को खोलना पड़ेगा। इसको खोल लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपके कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, कहाँ से आवाज़ कर रहा है, ठीक है। दोस्तों ये खोल लिया मैंने सारा सेल्फ। ये देखो, इस स्प्लेंडर का सारा सेल्फ बाहर निकालना पड़ा हमें। ये जो दुखी होके स्टार्ट हो रहा था ना, आवाज़ कर रहा था, ये ऐसे कर रहा था जैसे पता नहीं कितना दुखी हो गया है। उसकी वजह से हमें सेल्फ खोलना पड़ा। और जो ये आवाज़ आती है ना वो इस बेरिंग की होती है। ये जो छोटे वाला बेरिंग है ना, ये देखो, इसको हम रिप्लेसमेंट करेंगे और रिप्लेसमेंट करने के बाद में इसको फिटिंग करेंगे। और ये यहाँ लगेगा, ये यहाँ से निकल रहा है मैंने, ये यहाँ लगता है सेल्फ में और यहाँ फिटिंग होता है इसके अंदर और इसके आगे बाहर निकल जाता है। ये सारा प्रोसेस होता है। ये गरारी होती है। ये कंप्लीट सेल्फ हो गया। ये लो, तो इसको मैं रिप्लेसमेंट करता हूँ और फिटिंग करता हूँ। जो इसमें कमी थी ना, किस वजह से हुई है ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट, किस वजह से करनी है हमें, किस कारण ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, वो ये प्रॉब्लम है। ये देखो, ये बेरिंग क्यों छोटा है ना, ज़्यादा राउंड पे आ नहीं पाता है हाथ में, इस वजह से आपको आवाज़ नहीं सुनाई देगी, लेकिन इसमें आवाज़ है। ये बेरिंग ख़राब हो गया इसकी वजह से और ये आवाज़ कर रहा था। अब ये बेरिंग चेंज कर देंगे, बिल्कुल सही हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसको मैं पहले फिटिंग कर देता हूँ नया डाल के और फिर आगे आपको दिखाता हूँ कि इसमें इसका रिज़ल्ट क्या आया है क्या नहीं आया है, ठीक है भाई लोगों। सेल्फ को मैंने फिटिंग कर दिया और अभी देखते हैं। अभी बोल्ट वगैरह नहीं लगाए मैंने, ये डाउल होती है, डाउल में फिटिंग हो गया टप, ये जो क्लच, ये मैग्नेट कवर है। और अभी इसको सेल्फ लगा के देखते हैं। स्टार्ट हो गया। ये फ़िल्टर खोल रखा ना, इस वजह से थोड़ी ऐसी आवाज़ कर रहा है अभी। और ये देखो, ये जो
ऐसे कर रहा था ना, वो आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई अभी। ये देखो, ये देखो, नहीं कर रहा है ना। अभी स्टोव को हल्का सा मैं सेल्फ वाला बटन दबा रहा हूँ ना, तब ये ऐसे बैक में चलता है ना, तब आवाज़ करता है। तो देखनी है हमें, थोड़ा हल्का हल्का दबा के चेक कर रहा हूँ मैं इसको। और अभी इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ और वापस से बंद करूँगा। ये देखो, वापस बंद कर दिया, तब भी कोई आवाज़ नहीं आई और स्टार्टिंग के टाइम पे भी कोई आवाज़ नहीं आई। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी कि मैंने इसमें क्या किया और क्या करना होता है और क्या करवाना होता है। आप भी अगर आपके बाइक में अगर ये कोई प्रॉब्लम है तो अपने नियर बाई मैकेनिक भाई से जाके ये बोल सकते हो, भाई यार सेल्फ वाला जो बेरिंग है वो हमें चेंज करके दो, या जो आवाज़ कर रहा है तो वो आपको चेंज कर देगा। ये जो इसमें लगा हुआ बेरिंग था वो है। ये बेरिंग अंदर से थोड़ा सा ख़राब हो जाता है ना, अंदर दागी हो जाता है, ये दाग से आ जाते हैं, दाग धब्बे से अंदर हल्के हल्के, क्योंकि रात दिन चल। लेकिन ये देखो, अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए लाइक कमेंट शेयर कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसी ही और इंटरेस्टेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।